हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप सबको DIY कंडीशनर बनाना सिखाऊंगी जो सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स से बनता है। आप इसे एज अ फेस क्लिनज़र के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं और एज अ कंडीशनर भी। ये ड्राई स्किन और डैंड्रफ के लिए यूज़ होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।